ओ ख्वाब के सरताज, किस बहार की हसरत तेरे सुरों की सेज। ये अर्पणा तेरे दीदार के नगमों की, जो बहाव का बयान बने। नामकसदी अदावत से दूर, स्वाद कहानी राग का ये चखे। मैं धरती पर उपजी अलग प्रकार की बंदगी का सार हूँ। कुछ विकार से दूर आकार पाया कोई विचार हूँ। यूं ही सवार मन के घोड़े पर हो मैं कथन संग दौड़ रहा। यहाँ जीत मेरे लेख की जो कथाकारी की सेज तले है। आरंभ से अंत तक लफ्ज पैगामों का सुरूर अपनी उमंग पर। ये धारा का वो प्रवाह जो हर गम को दूर कर खुशी का पैगाम दे। यहाँ परंपरागत विचारों का एक समारोह हो रहा है, जो सम्मान लिखावट के रूप का लिखकर चाहत बढ़ा रहा।